मंगलवार सुबह जैसे ही फेमस एक्टर और शिवसेना के नेता गोविंदा को गोली लगने की खबर सामने आई, इसके बाद लोग घबरा गए। लोग यही जानना चाहते थे कि अब उनकी सेहत कैसी है। फिलहाल गोविंदा खतरे से बाहर हैं और इसके लिए उन्होंने सबका आभार जताया है और कहा है कि अब सब ठीक है। आप सब लोगों के आशीर्वाद और माँ बाप का आशीर्वाद और गुरु की कृपा की वजह से गोली लगी थी, पर वो निकाल दी गई है। मैं धन्यवाद देता हूँ यहाँ के डॉक्टर का, आदरणीय डॉक्टर अग्रवाल जी का, और आप सब लोगों की प्रार्थनाएं जो है, आप लोग का धन्यवाद। प्रणाम। आपको बता दें कि सोमवार को ही गोविंदा की पत्नी सुनीता आहूजा राजस्थान आई थी, जहां उन्होंने सीकर जाकर बाबा खाटू श्याम के दर्शन कर अपने परिवारजनों की सेहत के लिए दुआएं मांगी थी। और मंगलवार सुबह ही ये खबर आई कि गोविंदा को गोली लग गई है। इसके बाद से कई लोग कह रहे हैं कि बाबा श्याम की कृपा से गोविंदा पर आया खतरा टल गया। सुनीता आहूजा खाटू श्याम बाबा के दर्शन करने के लिए 29 सितंबर को राजस्थान आई थी। 30 सितंबर को दिन में करीब 4:30 बजे मंदिर में दर्शन किए। 1 अक्टूबर को दोपहर 2 बजे मुंबई लौटने का प्लान था। जिस वक्त गोविंदा को पैर में गोली लगी, उनकी पत्नी सुनीता जयपुर में थी। मंगलवार सुबह करीब 5 बजे उन्हें हादसे की जानकारी मिली। आपको बता दें कि गोविंदा को अपनी ही लाइसेंसी रिवॉल्वर से पैर में गोली लग गई है। रिवॉल्वर का लॉक खुला रहने के कारण यह हादसा हुआ। वो रिवॉल्वर को साफ कर उसे अलमारी में रख रहे थे, तभी गोली चल गई, जो उनके पैर में घुटने के नीचे जा लगी, जिसके बाद उन्हें फौरन पास के अस्पताल ले जाया गया। वहां उन्हें आईसीयू में एडमिट किया गया। जिस समय घटना हुई उस समय गोविंदा घर पर अकेले थे। दरअसल कोलकाता में एक इवेंट में जाने के लिए गोविंदा अपने घर से निकल रहे थे, तभी ये हादसा हुआ। सुबह 6 बजे गोविंदा कोलकाता की फ्लाइट लेने वाले थे। फिलहाल अंधेरी के क्रिटिक केयर हॉस्पिटल में इलाज होने के बाद पैर से गोली निकाल ली गई है। अब गोविंदा की हालत स्थिर बताई जा रही है। गोविंदा को लेकर क्या कुछ कहना है आपका, हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। ब्यूरो रिपोर्ट, राजस्थान तक।